क्या आपने कभी अपनी उंगलियों को कड़कड़ाया है और सोचा हो कि आखिर ये आवाज क्यों आती है? असल में जब हम अपनी उंगलियों को खींचते हैं या मोड़ते हैं तो जोड़ों के अंदर एक माया होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस माया में गैस के बबल्स बनते हैं और जब ये बबल्स अचानक फटते हैं तो कड़कड़ाहट जैसी आवाज पैदा होती है। कई लोग समझते हैं कि ज्यादा उंगलियां चटकने से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं या जोड़ खराब हो जाते हैं, लेकिन सच ये है कि साइंस के मुताबिक अभी तक कोई पक्का सबूत नहीं मिला कि ये आदत नुकसानदेह है। अलबत्ता अगर बार बार कड़कड़ाने के बाद आपको दर्द या सूजन महसूस हो तो ये जोड़ों की किसी बीमारी की निशानी हो सकती है और डॉक्टर से चेकअप करवाना चाहिए। तो दोस्तों, अगली बार जब आप अपनी उंगलियां कड़कड़ाएं तो याद रखें ये सिर्फ गैस के बबल्स फटने की आवाज है, हड्डी टूटने की नहीं।